हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस मैं हूं आपके साथ कुलदीप बन्ना। तो आज का जो वीडियो आ चुका है फिर से अपना ट्रैक्टर के ऊपर। तो गाइस इस ट्रैक्टर के जो टायर है ना वो नए हैं। तो मतलब ये कट रहा है शोरूम पर, मतलब इसको कटवा देंगे, मतलब शोरूम पे बेच देंगे इसको। तो इसके टायर हैं आगे के नए। तो उस ट्रैक्टर के अंदर है पुराने टायर जो कम चले, मतलब ज़्यादा चल चुके हैं, तो ये घिस चुके हैं। तो हमने तो उस ट्रैक्टर के टायर निकाल दिए हैं और उस ट्रैक्टर के टायर ये वाले हैं। तो ये वाले टायर इस ट्रैक्टर के अंदर डालने हैं। तो ये इनको ले जाना पड़ेगा बदलाने के लिए शहर में। तो वहाँ पर ही बदलाएंगे इस ट्रैक्टर को। और ये वाले टायर है, ये वाले टायर उस ट्रैक्टर में लग जाएंगे। ये जो पुराने टायर है ना, ये टायर उस ट्रैक्टर में लग जाएंगे। तो दोनों ही सोनालिका है, ये पुराना मॉडल है, ये नया है। तो इनको बदलाना है, तो इनको बदलाते हैं, चलते हैं आगे, मिलते हैं आगे, बाय बाय। निकालो आया समझ। तो बस पहुंच चुके हैं यहाँ पर। तो रोपी तो सुन के उस ला जो ट्रैक्टर स्टार्ट है ना खाई कौन ने तो गाइस टायर भी उतार लिए, अब सिर्फ चेंज करने का काम रहेगा। उन टायर को चेंज करके इनमें डालना है। तो गाइस अब चलेगा अपने टायर का काम। तो गाइस ब्रेक लग रहा है टायर में और वहाँ पर टायर खुल रहा है अपना। तो गाइस अब टायर हिट रहा है अपने ट्रैक्टर का। जैक चढ़े दिया इसके ऊपर। इस टायर का भी रिंग निकाल दिया है, उसका भी यहाँ पर भी निकाल दिया है। अब इसके अंदर वो वाला टायर लगाएंगे, वो सामने पड़ा है ना, वो वाला टायर लगा के इसके अंदर डाल देंगे। यहाँ पर जगह ही नहीं वहाँ निकलने की, गाड़ी वाड़ी निकलने की, तो आफत से निकल रही हैं गाड़ियाँ भी। तो वैसे ये वाला भी टायर डाल रहे हैं अंदर। तो दोस्तों हो चुका है अपने टायर का काम, इधर के उधर चेंज हो चुके हैं और वहाँ पर जो टायर है वो भी चेंज हो चुके हैं। अब इसके अंदर ये वाले टायर डाल दिए हैं, हो चुका है गाइस। अब चलते हैं वो टायर रख के ट्रैक्टर पे और मिलते हैं ऐसे ही न्यू वीडियो के साथ। बाय बाय, लव यू।